ناظرین ہم کوالا پلک سے پہلے بور بند کے رستے سے گزر رہے ہیں اور یہ راستہ ہے کوالا کی طرف جا رہا ہے اور گزر رہے ہیں یہ بور بند ہے ناظرین آج ہم آپ کو لے کے جائیں گے آزاد کشمیر کے علاقے کوالا پل پہ اور ناظرین کوالا پل کے حوالے سے ہم آپ کو مختلف ویو دکھائیں گے اور ہمارے ساتھ رہیے گا ناظرین چلتے ہیں کوالا پل آزاد کشمیر السلام علیکم وعلیکم السلام کیا نام ہے آپ کا میرا نام سرفراز حسن عباسی اور یہیں پہ رہائشی ہیں آپ جی یہیں پہ رہائشی ہوں اچھا تو یہاں سے کوالا پل کتنے فاصلے پہ ہے تقریباً 10 کلومیٹر ہے تقریباً 10 کلومیٹر ہے مطلب نزدیک ہی ہے نزدیک ہے نزدیک ہے انشاءاللہ بہت شکریہ جی ناظرین ہم کوالا پل کے پاس پہنچ گئے ہیں اور تقریباً یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ سامنے کوالا پل نظر آ رہا ہے اور نیچے پہ درہ نیلم بہہ رہا ہے اور ناظرین اب ہمارا پروگرام بن گیا ہے کہ آپ کو اس سے آگے دھیر کوٹ لے کے جائیں گے اور دھیر کوٹ کے حوالے سے بھی آپ کو مزید ویو وغیرہ دکھائیں گے اور یہ ناظرین سامنے درہ نیلم ہے ناظرین یہ ہم آزاد کشمیر پولیس کے پاس کھڑے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ آگے دھیر کوٹ کتنا راستہ کتنا فاصلہ ہے اس کا بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ اس وقت چیک پوسٹ گجر کوہلا میں کھڑے ہیں یہ ضلع باغ کی حدود ہے آپ ضلع باغ میں داخل ہو چکے ہیں یہاں سے 26 کلومیٹر آگے آپ کو دھیر کوٹ کا مقام ملے گا جو کہ پرفضا بہت اچھا اور بہت عمدہ سیاحتی مقام ہے 26 کلومیٹر کا فاصلہ ہے آپ کے لیے السلام علیکم ٹو آل آف یو آئی ایم فرام اسپیڈ نیوز اینڈ ٹوڈے آئی ایم گوئنگ ٹو پرووائڈ یو انفارمیشن ریلیٹڈ ٹو کوہالا اٹ از اے گیٹ وے ٹو مظفر آباد اینڈ باغ ڈسٹرکٹ آف آزاد کشمیر کوہالا پکنک پوائنٹ از جنرلی نون ایز نیلم پوائنٹ اینڈ ویری فیمس امنگ ٹورسٹ کوہالا پکنک پوائنٹ مظفر آباد از گلوریس اینڈ موسٹ وزٹڈ اسپاٹ امنگ آل ڈسٹرکٹس آف آزاد کشمیر اینڈ اٹ از موسٹ اٹریکٹیو پلیس ویئر ٹورسٹ لوکل فیملیز وزٹرس موسٹلی کم فرام آؤٹ سائڈ دا ریجنس ادر کنٹریز اینڈ اسپینڈ دے ہول ڈے ود فیملی اینڈ فرینڈس ٹو میک دیئر بور ڈے ٹرن ان ٹو انجوائبل آزاد کشمیر واٹر فال از مچ مور بیوٹیفل
Dhirkot is a town in Bagh district, Azad Kashmir. It is located 25 km from Kohala, approximately, and it is linked with all parts of Azad Kashmir. It is famous for the beauty spots. Almost all the areas are covered with the green trees like pine and oak. It is also well known for its fruits, mainly apples and apricot. Kohala is popular for its healthy surroundings and high altitude landscape. A forest rest house, three tourist huts and log hut are located here for tourist stay. और ये नाज़रीन हम धीरकोट में पहुंच गए हैं। और ये नाज़रीन धीरकोट का बाजार है जहां से हम गुजर रहे हैं। और ये यहां पे नाज़रीन मुख्तलिफ अशिया की दुकानें हैं और ये हम बिल्कुल मेन धीरकोट बाज़ार में हैं। नवासी अदनान नवासी साहब, और ये आप रिक्शा चलाते हैं? जी जी, रिक्शा चलाते हैं। अच्छा, पहाड़ी इलाके में रिक्शा आप किस तरह चला लेते हैं? बस यहाँ चला लेते हैं, जिस तरह बस के जो मामूली गैस होते हैं चला लेते हैं रिक्शा। तो आपके आपको किस तरह अलाउ होता है कि कौन कौन से एरिया में आप जा सकते हैं? ये अलाउ की इस तरह की अभी तक तो कोई बात नहीं हुई, तो वैसे रिक्शा हम जहाँ पर ले जा सकते हैं, जहाँ पर मर्जी हमारी, जहाँ मर्जी ले जा जी जी ले जा सकते हैं, कोई बात नहीं। मतलब कोई पाबंदी नहीं है? नहीं, इस चीज़ पर मोटरवे वाले पाबंदी करते हैं, लेकिन वैसे हम इस साइड पर उन्होंने बताया था कहीं किसी बार ले जाना पड़ता है, कभी कभार उनसे छुप छुप के ना जाना पड़ता है। तो ये पहाड़ियों पर आराम से चढ़ जाता है रिक्शा? जी जी, चढ़ जाता है। बहुत शुक्रिया। ये है कि ये जो रिक्शे वगैरह चलते हैं मतलब यहाँ पे, तो ये पहाड़ी इलाका है, तो इसमें ये कैसे यहाँ पे किस जगह से अलाउ है, किस जगह से ये मतलब नहीं अलाउ? ये टाउन एरिया तक जाते हैं, टाउन एरिया तकरीबन हमवार है, वहाँ पे कोई पहाड़ी इलाका नहीं है, टाउन एरिया जो है। अच्छा। ठीक है, देखो टाउन एरिया तक रिक्शे चलते हैं बस। अच्छा, ये नाज़रीन को बताएँ कि बाज़ार ये कितना बड़ा है? ये बाज़ार तकरीबन जिस तरह से ये लंबा है ना, इस तरह से ये ऊपर तक है। ठीक है, तो बकीनों को रिहायशों को यहाँ हर रोज़ एशिया की चीज़ मिल जाती है? हर एशिया मिल जाती है, हर एशिया में। अच्छा, रोज़ की हर एशिया मौजूद होती है यहाँ। अच्छा, आपको ये अंदाज़ा है कि ये इर्द गिर्द जो आबादी है तकरीबन कितनी आबादी होगी यहाँ पे इर्द गिर्द में? इसका तकरीबन सही अंदाज़ा तकरीबन 1,00,000 तक तो होगी ना, इस तहसील धीरकोट की, पूरी तहसील की। जी बहुत शुक्रिया। एक फैमिली मेला लगा हुआ है और इनसे पूछते हैं कि फैमिली मेला के हवाले से। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, ये धीरकोट में जो मेला लगा हुआ है, इसमें क्या आपने कोई स्टॉल वगैरह लगाया हुआ है? जी जी, बिरयानी का स्टॉल लगाया हुआ है। बिरयानी का स्टॉल लगाया हुआ है। तो ये मेला कितने दिनों के लिए है? ये 20 दिन का था, आगे एक्सटेंड हुआ 10 दिन के लिए। अच्छा, तो अभी तो खैर रात का वक्त है, तो दिन में क्या लोग यहाँ पे? बहुत ज़्यादा तादाद में आते हैं, बड़े दूर दूर से आते हैं जी। अच्छा जी, तो उसमें क्या समझते हैं आपके, ये मजीद इसको एक्सटेंड करेंगे या के करेंगे रश की वजह से? जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? अलादिता साहब जी। अच्छा अलादिता साहब, आपने मेले में क्या क्या चीज़ लगाई हुई है? ये मौत का कुआं लगाया हुआ है। मौत का कुआं लगाया हुआ है। तो दिन को कितनी रश होती है यहाँ पे? ये पूरा सूरा रश होता है, ये 10 बजे तो लेकर रात 10 बजे तक तो गुजारा हो जाता है। ये जिमें अगे होता ही ना, उस तरह नहीं है, बल्कि सेट है।
जी नाज़रीन, हम आपको धीर कोट और कोला पुल लेके गए थे और वहाँ पे हमने आपको मुख्तलिफ व्यू दिखाए और अब हम वापस मरी जिका गली मा रोड के करीब ही खड़े हैं। और नाज़रीन, अब हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।